साफ है। हमारे शाम भाई यहाँ पर नमाज पढ़ रहे हैं। सारे लोगों को ये भी नहीं पता कि जाना कहाँ से है नीचे। यहाँ से आगे एक छोटा सा वाटरफॉल आता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये उससे एक मोड़ पीछे ये है वो रास्ता। यहाँ से रास्ता नीचे जाता है और ये रास्ता सीधा वाटरफॉल पर जाता है। ये देखो हमारे साथी जो कि इस वक्त लकड़ का इंतजाम करते हुए जंगल से सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर अगर कोई भी आता है तो उसको नीचे जाने का रास्ता नहीं मिलता। वो रहा वाटरफॉल, लेकिन लोग क्या करते हैं वहाँ पर एंड पॉइंट पे चले जाते हैं, वहाँ से फिर नीचे जाते हैं। रास्ता लंबा भी है और बहुत मुश्किल भी है। ये रास्ता ही मुश्किल है लेकिन छोटा सा रास्ता है, तो उससे थोड़ा यहाँ से ये रास्ता नीचे है। यो ही रास्ता है, बस ये बड़ा मुश्किल रास्ता है। तेरे पास कोई और रास्ता है? रास्ता गाइस बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। यहाँ से चलना, ये खड़ी पहाड़ी है बिल्कुल, आप देख सकते हैं। यहाँ से उतरना बहुत ही मुश्किल है। ये देखो ऐसी खड़ी पहाड़ी है और ये चलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। यहाँ इसके आगे थोड़ा थोड़ा रास्ता दिख रहा है, इसके पीछे तो कुछ भी नहीं दिख रहा था। इसके आगे मैं भी यासीन भाई का ब्लॉग देखा था मैंने, मुझे लगा इतना मुश्किल नहीं होगा जितना उन्होंने बोला, लेकिन ये उससे बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बिल्कुल खड़ी पहाड़ी है यहाँ पर। मेरे जो बाकी साथी थे उस साइड से आ रहे क्योंकि उनको ये रास्ता बहुत ज़्यादा मुश्किल लगा। How is the Josh? Danny, how's Josh? Hi sir. Well hi. Come on, Sadaba, you can do it. वो इधर जो छोटा पत्थर है उसमें छलांग लगाओ ना। आता है चला जा रहा। फतीद आपको कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है? चलो शुक्र है। हदीद आपको कैसा लग रहा है यहाँ पर आकर? बहुत अच्छा लग रहा है। आप इतने दूर से आए हो, इतने मुश्किल रास्ते से आए हो, आपको फिर भी अच्छा लग रहा है? Finally, reach your destination. 1 hour.
कैसा लगा आपको सफर, खासकर जो मुश्किल पड़ाव थे नीचे उतरना? जिस हार्ड ट्रैक से हम होके आए लगता है 2 नफल शुक्राने के अभी अदा करने चाहिए। ठीक। और बाकी आप क्या कहना चाहते हो? कोई शेर? पाकिस्तान के यूट्यूबर है मुरू, वो कहते हैं काफी मुश्किल रहा, लेकिन अगर मुश्किल ना होता तो मजा भी ना आता। क्या बात है, क्या बात है यार। आपको कैसा लगा नन्हे मुन्ने सफर में? कैसा आपको कोई मुश्किलात आई? कोई मुश्किलात आई? रास्ता कैसा था? कोई मुश्किल नहीं है भाई? ऑसम ब्रो, ऑसम। जनाब मलिक साहब, ऐसे उतर सकते हो आप तो आ जाओ, वरना और कोई तरीका नहीं है यहाँ पर उतरने का। हेलो गाइस, What we do here is go back, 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 back. ये बोल रहे हैं हमें भी नीचे आना है। माशाअल्लाह
हमारे शाम भाई यहाँ पर नमाज पढ़ रहे हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। बाहर कर पूरा फॉल से चलते हैं वापिस। ये है रास्ता वापसी का। जरा सा पाँव इधर उधर हुआ और तुम वहाँ।